M.2 क्या होता है। M.2 एक स्टोरेज डिवाइस है जो SSD का भी रिप्लेसमेंट है। जैसे HDD होता है, हार्ड डिस्क से ज़्यादा फास्ट SSD आपकी यूज़ होती हैं क्योंकि उसमें चिप्स यूज़ होती हैं, और हार्ड डिस्क में वो ड्राइव्स यूज़ होती हैं, DVD आप क्या कहते हैं वो आयरन ड्राइव्स होती हैं, वो आयरन की बनी होती हैं, वही ड्राइव यूज होती है, मगर इसमें भी वही चिप्स यूज होती हैं और SSD से भी अप्रॉक्स 2 टाइम्स मोर फास्टर होती हैं। ये आपको मुझे मिली है अप्रॉक्स 4500 में। आपको ये नेट पे उससे कम भी मिल सकती, ज़्यादा भी मिल सकती, मैंने नेट पर सर्च नहीं किया। एडाटा कंपनी नहीं है, अगर आप नहीं जानते हो बता दो, कंपनी नहीं है, ज़्यादा ये प्रोडक्ट नहीं लाती हैं, और मुझे नहीं पता कि ये कैसा है, मैं पर्सनल एक्सपीरियंस नहीं बता सकता, मैं जस्ट अभी इसको ओवरव्यू देने जा रहा हूँ। कुछ टाइम बाद मैं इसकी आपको फुल रिव्यू प्रोवाइड करूँगा। तो पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, देखते हैं कैसा लगता है। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में M.2 है, मैं अब इसको ओपन करने जा रहा हूँ। इसके यहाँ पे सील दी हुई है, दिया इसे फ्री स्कैन नाउ, उसके समथिंग कुछ ऑफर भी है, मैं भी उसको भी देखूँगा बहुत जल्दी। आमा यार, स्कैन नाउ वाली स्टिकर ही हट गई। चलिए मैं ट्राई करता हूँ। ये रही, खुली। अब मैं एक चीज़ रेफर करूँगा कि कभी कंप्यूटर प्रोडक्ट्स को ज़्यादा अपने हाथों के क्लोज ना लेके जाएं। ये आप देख सकते हैं M.2 है, मैं निकाल के दिखाता हूँ। मैं आपको बहुत जल्दी दिखाऊंगा कि कैसे लगता है, कहाँ पे लगता है। बस निकल जा भैया, आराम से, या निकल गई। ये है बहुत छोटी सी, ये बहुत पोर्टेबल होती है, और आपको अपने मदरबोर्ड में लगाना होता है, मैं बता दूंगा कहाँ लगेगी, और इसकी स्पीड और मदरबोर्ड में लगा के मैं अभी आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ। चलिए इतना तो हो गया, अब मैं भी थोड़ी देर बाद स्कैन करके देखता हूँ क्या पता कुछ लॉटरी निकल जाए मेरी। डाल दिया, बस यू गया यू आया। मैं अपनी मदरबोर्ड लेके आता हूँ, आपको बताता हूँ मदरबोर्ड में कैसे लगेगा ये जैसे कि मैंने आपको बोला था, मैं M.2 अपने उसमें लगा के दिखाऊंगा। ये मैं कैमरा जूम क्यों नहीं ले रहा, आई डोंट नो, उल्टा वर्क कर रहा है ये। आप देख सकते हैं M.2 का ये पोर्ट है, ये आपके लिए विजिबल होगा शायद, फोकस में थोड़ा दिक्कत आ रहा है इसको। चलिए ये मैं M.2 अनबॉक्स करते हैं इसको अटैच करना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल। सॉरी, पहले इसको एकदम केयरफुली निकाल लीजिए, अपने बॉक्स से निकालिए, इसको अपने हाथ में ले लीजिए। मैं फोकस की कोशिश कर रहा हूँ, फोकस ले लिया। यहाँ पे एक आपको पिन दिया होगा, उसको जेंटली मूव करिए। ये इधर हवा में जाएगा, यहाँ पे आपको एक क्लिक की आवाज़ मिलेगी, जैसे जस्ट आपको मिली, देख पा रहे होंगे ये में लग गई। मैं यहाँ पे इसका ये बोल्ट लगाने जा रहा हूँ, इजी है, टेंशन नहीं लीजिएगा, एक बार लग जाए। ये आपकी M.2 लग गई है, बहुत इजी है। इसको हल्का टाइटली मैं बोलूँगा अपने हैंड्स का यूज़ करिए टाइटली के लिए, क्योंकि आप बोल्ट्स या नट बोल्ट्स यूज़ करेंगे तो ज़्यादा टाइट हो गया तो दिक्कत हो जाएगी बैटरी। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग। अनुज प्रधान साइनिंग ऑफ।